हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप सभी लोग अच्छे हैं। वेलकम बैक टू एमएसपी मिथुस क्रिएशन। एंड आज मैं जा रही हूँ बोंगाईगांव। कोकराझार से बोंगाईगांव जा रही हूँ और वहाँ पे भैया के घर पे जा रही हूँ। और देखते रहिए, मैं दूसरा बात नहीं करूँगी और कुछ बोलने वाली भी नहीं हूँ। बस आप लोग देखते रहिए नज़ारा, रास्ते में कैसे जाते हैं देखते रहिए।
सो हम लोग पहुंच गया।